हर हर महादेव दोस्तों। जय माँ गायत्री। हमारे चैनल शिव गायत्री महातंत्र पर एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का और आप सभी साधकों का हार्दिक स्वागत। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे किस प्रकार की जाती है भैरव साधना या भैरव भक्ति के अंतर्गत बाबा बटुक भैरव और बाबा स्वर्णाकर्षण भैरव की भक्ति रूपी पूजा। आजकल पूजा पाठ हर व्यक्ति के लिए सुलभ है, वरन साधना सुलभ नहीं है। हम में से अनेक लोग कार्यरत हैं, कार्य करते हैं, परिवार का भार है। इसके अंतर्गत वे व्यक्ति मंत्र साधना नहीं कर पाते। भक्ति के अंतर्गत उन लोगों के लिए यह पूजा पाठ की विधि है जो हर व्यक्ति कर सकता है। सर्वप्रथम दोस्तों कुछ बातें बता दूं आपको। बाबा बटुक भैरव और बाबा स्वर्णाकर्षण भैरव की पूजा अकेले में नहीं की जाती। आपको भगवान शिव का, माँ भगवती का पूजा आवश्यक होता है। अगर आप भक्ति रूप में हैं तब तो आप ये बिल्कुल अच्छे से सुलभ तरीके से कर सकते हैं। और अगर आप गुरु दीक्षित हैं तो सर्वप्रथम भगवान शिव, माँ भगवती और गुरु का पूजन के बाद बाबा बटुक भैरव और बाबा स्वर्णाकर्षण भैरव की यह पूजा होती है। दोस्तों, इस पूजा में आप प्रतिमा को स्थापित कर सकते हैं। बाबा बटुक भैरव और बाबा स्वर्णाकर्षण भैरव के प्रतिमा की स्थापना आप घर में कर सकते हैं। यह सभी गृहस्थों के लिए लागू है, कोई दिक्कत नहीं होती इसमें। भैरव पूजन में या भैरव भक्ति में शिव पूजन, भगवती पूजन, गुरु पूजन आवश्यक होता है। तो दोस्तों, अब जानते हैं किस प्रकार आप अपने गृहस्थ में रहकर, अपने घर दरबार में रहकर बाबा बटुक भैरव और बाबा स्वर्णाकर्षण भैरव की भक्ति या पूजा कर सकते हैं। यह जो विधि है दोस्तों, आप इसे प्रतिदिन भी अपना सकते हैं। पर अगर आप प्रतिदिन न कर पाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होती है, वरन किसी शुभ दिवस जैसे पूर्णिमा, जैसे अमावस्या, जैसे भैरवाष्टमी, इन दिनों में या किसी नवरात्रि में, शिवरात्रि में आप यह कर सकते हैं। आप में से जो भी बाबा बटुक भैरव या बाबा स्वर्णाकर्षण भैरव के भगत हैं। दोस्तों, इसमें होता क्या है, सर्वप्रथम भगवान शिव और माँ भगवती की पूजा के उपरांत गुरु को समर्पण होकर, गुरु पूजन कर, माता पिता का पूजन कर, व्यक्ति को जो प्रतिमा होती है बाबा बटुक भैरव की या बाबा स्वर्णाकर्षण भैरव की, सर्वप्रथम उनके जो प्रतिमा होती है उनको स्नान कराना होता है। स्नान कराना होता है। एक बात और ध्यान दीजिएगा कि जो भी बटुक भैरव या बाबा स्वर्णाकर्षण भैरव की घर में प्रतिमा स्थापित होती है वह कुछ इस प्रकार स्थापित कीजिए कि आप उस प्रतिमा को ज्यादा छेड़िए मत, उसे अपने हाथों में मत उठाइए या उसे कुछ इस प्रकार अव्यवस्थित मत रखिए। वो बिल्कुल स्थापित होना चाहिए, जहां कोई व्यक्ति उसे छूछा न करे वो बिल्कुल स्थापित रहे। बाबा भैरव को यह कतई पसंद नहीं कि उनकी प्रतिमा या उनकी स्थापना में कोई हिल डुलाव या जो आप कहिए किसी तरह का कोई विघ्न आए। तो दोस्तों, जैसे ही आप बाबा बटुक भैरव या स्वर्णाकर्षण के प्रतिमा को शुद्ध जल से स्नान करवाते हैं, और बहुत ही अच्छा होगा अगर वो जल गंगा का, यमुना का, किसी पवित्र नदी का होता है। जैसे ही आप बाबा के मूर्ति को स्नान करा देते हैं, उसके तुरंत बाद आपको उस पर शुद्ध घी का, जो कि गाय के दूध का घी होना चाहिए, उसका लेपन करना होता है। लेपन इस प्रकार कीजिए कि जो मूर्ति है या प्रतिमा है वो व्यवस्थित रहे, अव्यवस्थित नहीं हो। उस पर लेप लगाने के बाद बाबा का जो दंड होता है, और बाबा बटुक भैरव का दंड होता है और बाबा स्वर्णाकर्षण भैरव का मुकुट होता है। जिस प्रकार बाबा बटुक भैरव का दंड को स्थापित किया जाता है जो कि लकड़ी का होता है, उसी प्रकार बाबा स्वर्णाकर्षण भैरव होते हैं, उनका क्राउन यानी कि उनका जो मुकुट होता है, उनकी पूजा और स्थापना घर में की जाती है। इस विधि के बाद दोस्तों अगरबत्ती लगाएं, और जितना भी अच्छी अगरबत्ती हो, खुशबूदार अगरबत्ती हो, उसे लगाएं।
बाबा स्वर्णाकर्षण भैरव और बटुक भैरव को शुद्ध घी का दीपक लगता है। इसके बाद दोनों, ऐसे मैं दोनों का एक साथ ही बता रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि दोनों का सब कुछ सामान्य होता है लगभग, पर आप अलग अलग चाहें तो कर सकते हैं। इनमें बहुत समानताएं हैं, इसलिए मैं बता रहा हूँ। अब बाबा को आपको पीला सिंदूर लगाना है। पीला सिंदूर लगाने के बाद आपको गेंदे का माला, जी हाँ, पीला पुष्प या फिर गेंदा का माला उन्हें अर्पण करना है। इसके बाद बाबा को इत्र अर्पित करनी है, बाबा को मिठाई और स्वर्णाकर्षण भैरव बाबा को खीर, यह अर्पित करना है आपको। इसके बाद आपको अपने उस स्थल पे धूप दीप करना है, धूप जला लेना है, ठीक है। इसके बाद आप जो भी यह काम इतना देर से आप कर रहे थे, इसमें बहुत ही अच्छा होगा जो, अगर आप गुरु हैं तो आपका शिष्य, अगर आप शिष्य हैं तो आपके गुरु, अगर आप पति हैं तो आपकी पत्नी, या पत्नी हैं आप तो आपके पति, उतने देर बटुक भैरव स्रोत का पाठ करते रहें। अन्यथा जो स्वर्णाकर्षण भैरव बाबा का मंत्र है उसका पाठ करते रहें। इस बीच अगर आप ये करते हैं तो बहुत ही अच्छा फल होता है उसका। अब दोस्तों इसके बाद आपको वहीं पर बैठकर बटुक भैरव स्रोत का पाठ करना है। अगर यह यहीं तक दोस्तों यह पूजा सीमित थी, इसके आगे नहीं होती। इसके आगे भी जो व्यक्ति करना चाहते हैं उनके लिए बताता हूँ। बाबा का जो मंत्र है, चाहे वो बाबा बटुक भैरव का या बटुक या भगवान स्वर्णाकर्षण भैरव बाबा का हो, आप वहीं पर बैठिए, उनके मंत्रों का जाप कीजिए। जाप पूरा होने के बाद जितनी भी आपकी इच्छा हो उसका दशांश हवन कीजिए। अब ध्यान दीजिएगा दोस्तों, बाबा बटुक भैरव जो होते हैं उनका हवन घी से होता है, और घी में जो होता है सरसों मिश्रित होना चाहिए। घी और सरसों यह दोनों मिलाकर बाबा बटुक भैरव का हवन होता है। उसी प्रकार जब बाबा स्वर्णाकर्षण भैरव का हवन होगा तो उसी घी में दोस्तों आपको तिल मिला देना है। जी हाँ, तिल, काला तिल नहीं, सिर्फ तिल, क्योंकि काला तिल बाबा काल भैरव को चढ़ता है। अब इतना पूजन पाठ करने के बाद आपको, बाबा का आपने जाप कर लिया, हवन कर लिया, अब आपको एक नारियल लेना है और वही नारियल उनके प्रतिमा के सामने फोड़ देना है। आपने जो कुछ भी बाबा को भोग लगा था वो आपको शुरुआत किस प्रकार करना है, कुत्ते को खिलाकर, कुत्ते को खिलाकर शुरुआत करना है। तो इसके बाद वह जो आप चढ़ाते हैं मिष्ठान, वो प्रसाद के रूप में आप और आपके परिवार ग्रहण करिए। यह था दोस्तों बाबा स्वर्णाकर्षण भैरव और बाबा बटुक भैरव का भक्ति रूपी पूजन विधि। जो व्यक्ति साधना नहीं कर पाते, जो व्यक्ति ज़्यादा समय नहीं दे पाते, वह बाबा को इस प्रकार भी अपनी श्रद्धा अर्पित कर सकते हैं। छोटा सा बहुत ही सुलभ विधान है। इसमें दोस्तों जो वस्त्र आप पहन सकते हैं वो पीला होगा, और ये जो आप पूजन है ये आप घर में कर सकते हैं, मंदिर में कर सकते हैं। पर दोस्तों यह विधि जो है घर अथवा मंदिर में होती है, बाहर यह मत कीजिएगा, क्योंकि यह मैंने नहीं किया, इसलिए आपको मैं करने के लिए भी नहीं बोलूँगा। अगर दोस्तों आप बाबा बटुक भैरव या बाबा स्वर्णाकर्षण भैरव के बारे में और जानना चाहते हैं, उनके मंत्रों का साधना के बारे में जानना चाहते हैं, तो दोनों का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप वहाँ जाइए, अच्छे से देखिए, और जितने भी आपके व्यक्ति हैं जो भैरव भक्त हैं, बाबा बटुक भैरव या बाबा स्वर्णाकर्षण भैरव के, अगर वह पूजा पाठ में ज़्यादा समय नहीं दे पा रहे हैं तो उन्हें यह विधि दीजिए और बाबा भैरव का कृपा प्राप्त कीजिए। दोस्तों अगर वीडियो में बताने में कुछ भूल चूक हो गई हो तो उसके लिए क्षमा। तब तक के लिए हर हर महादेव, जय माँ गायत्री, जय जय गुरुदेव, जय बाबा भैरवनाथ। हर हर